राम राम भाइयों। आज हम करीब जिम पहुँचे सुबह 7 बजे और ये देखो हमारा भाई पोज मारता हुआ फाइनली हम जिम पहुँच गए और आज करेंगे लेग्स का वर्कआउट। ये रही कुछ लेग्स की एक्सरसाइज। आज हमने लेग्स में रखा टारगेट हैवी वेट का। सबसे पहले हमने लिए 160 केजी के 2 रैप एक बार देख के बताना कैसे थे। उसके बाद हमने रखा अब मारेंगे 180। हमने 180 के लिए 2 रैप। ये देखना, मुझे बताना ये रैप परफेक्ट थे या नहीं थे, कमेंट जरूर करना। फाइनली स्ट्रेंथ थोड़ी बढ़ती जा रही है। फिर हम जल्दी से आनन फानन में नहा धो के चल दिए ड्यूटी। और ये देखो आज ना बारिश बहुत ज़्यादा थी और अपनी बीस्ट यहाँ पे खड़ी हुई है। ये देखो करीब 6:30 बजे हम ड्यूटी से निकले और घर तक आने में हमें हो गई रात। बारिश भी थी, रात थी और ये देखो रनिंग हमने की। रनिंग करीब 1.5 किलोमीटर आज हमने रनिंग की। बहुत मज़ा आया रनिंग करने में। और ये रही आज की सेल्फी। टाटा बाय बाय।